औज़ुबिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। दोस्तों आज 17 तारीख 8वां महीना 2026। अल्हम्दुलिल्लाह टेडी भी हैं, गुलाबी भी हैं दोस्तों, और गुलमुरा नस्ल के भी हैं, नायाब नस्ल की टेडियाँ भी हैं। तो शुरू करेंगे अल्लाह पाक का नाम लेके और प्यारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम लेके शुरू करेंगे। वीडियो एंड तक देखें, पूरी देखें, इंशाल्लाह मज़ा आ जाएगा दोस्तों, क्योंकि आज माल ही कुछ ऐसा है। तो अल्हम्दुलिल्लाह दोस्तों हमारे जामा मस्जिद अल मदीना का काम चल रहा है, ऊपर की छत डल रही है। किसी को जो भी हिस्सा देना हो तो मेरा अकाउंट नंबर, जो मेरा नंबर चल रहा है उस पर रब्ता करें। इंशाल्लाह जो फीसिबिल्ला अल्लाह की राह में देना चाहे तो मेरे से रब्ता ज़रूर करें। और ये मेरे दोनों नंबर चल रहे हैं, और मैं आज अपने भाई का नंबर भी दूंगा क्योंकि मैं बलूचिस्तान जा रहा हूँ और वहाँ पे खोदगी पे जा रहा हूँ। तो दोस्तों तो ये मेरे भाई, ये मेरे नंबर भी खोले चल रहे हैं, मगर नहीं चले तो मैं अपने भाई का नंबर भी बराबर में चलाऊँगा, तो उस पर भी रब्ता ज़रूर करें। जी दोस्तों तो इंतज़ार की घड़ियाँ ख़त्म। तो दोस्तों आज माशाल्लाह मेरे पास नकाबपोश बच्चे वाली बकरी आई है, असल पटेरी। ज़रा चला फिरा के देखें, बच्चा देखें माशाल्लाह, असल नकाबपोश बच्चा है माशाल्लाह। और बकरी में 1.5 किलो सुबह दूध, 1.5 किलो शाम को दूध। चल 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 चल। और माशाल्लाह असल पकदार बकरी है दोस्तों, ये कोई मामूली बकरी नहीं है। जो समझेगा वही रब्ता करे। बकायों के लिए तो आम बकरी है, जैसे आम बकरियां देखते हैं वही बकरी है दोस्तों। कि मैं आपको बताऊं ज़्यादा लाखों रुपए होंगे, मगर एक है लाखों वाली ये भी, मगर ये एक चीज़ एक नंबर है दोस्तों। नकाबपोश बच्चा, इसका बच्चा देखें, ये नर बच्चा है। यही बच्चा 5 लाख रुपए का बच्चा है दोस्तों, बकौल मालिक के कि ये बच्चा बना के बेचो तो 5 बकरा जिस बकरे का बच्चा है वो मालिक ने 15 लाख रुपए का बेचा था दोस्तों। ये देखें, ये देखें दोस्तों। और बकरी का चड्डा देखें। रेट एक ही होगा, कमी पेशी नहीं है दोस्तों। जो समझे वही रब्ता करे। 1,80,000 रुपये में ये बकरी होगी दोस्तों। बकायों के लिए तो आम पटेरी बकरियां पटेरी होती है, हर पटेरी बकरी को बस बोलते हैं पटेरी पर। जैसा कलर देख लिया, गर्दन लाल हो गई, पटेरी हो गई। मगर दोस्तों इनमें खासियत होती है, दांतों में 6, दूसरे ब्याज में बच्चा। इधर छोड़ो नीचे। 15 लाख रुपये वाले बकरे का बच्चा है दोस्तों ये देखें दोस्तों। और इंशाल्लाह ये भी बच्चा दोस्तों इंशाल्लाह जब बनेगा 2028 में तैयार करोगे तो ये लाखों वाला बकरा है दोस्तों। 5 लाख रुपए का, 7 लाख रुपए का बकरा है। ये देखें दोस्तों, भैंस दोस्तों। लाने वाले को सलाम है, इस चीज़ को, ऐसी चीज़ बेचने वाले को चैलेंज करता हूँ दोस्तों। हर बंदा ये बकरी, ये निमाश वाली बकरी हर बंदा लाएगा भी नहीं दोस्तों। ये देखें दोस्तों, सिर्फ और सिर्फ 1,80,000। बच्चा छोड़ दीजिए। ये देखें दोस्तों, ज़ाती इसका अपना बच्चा है दोस्तों। किसी दोस्त को चाहिए इसके लिए रब्ता करें दोस्तों, नंबर स्क्रीन पे चल रहा है उस पर ही रब्ता करना है दोस्तों। बच्चे का ज़रा देखें माशाल्लाह, नर बच्चा है और अबलग नकाबपोश बच्चा है दोस्तों। बकरी में 1.5 किलो सुबह दूध, 1.5 किलो शाम दूध है दोस्तों। दांतों में 6 है। किसी दोस्त को ज़रा चड्डा देखा बकरी का, अभी इसका चड्डे का दीदार करो। चड्डा देखें माशाल्लाह बकरी का। ये देखें दोस्तों, 1.5 किलो सुबह दूध, 1.5 किलो शाम। ऐसा बकरी का दोस्तों चड्डा कम ही आता है दोस्तों। अल्लाह को हुक्म से जो लेगा वो दुआएं देगा दोस्तों मुझे, क्योंकि इसके बच्चे के ही पैसे मांग रहा हूँ। बकरी फ्री है समझो दोस्तों। ये देखें दोस्तों, सिर्फ और सिर्फ 1,80,000 में किसी दोस्त को चाहिए। बच्चा छोड़ दीजिए। ये देखें दोस्तों, रेट फाइनल है। जो समझे वही रब्ता करे, बकाया बंदा जो न समझे वो रब्ता ही नहीं करे दोस्तों। ये दोस्तों एक दूसरी पटेरी माशाल्लाह जंबो साइज की बकरी आई है। बच्चा छोड़े नीचे इसके माशाल्लाह। बकरी का चड्डा देखें और बच्चा देखें, नर बच्चा है बकरी के साथ माशाल्लाह। बच्चा का देखें और उसका चड्डा बकरी का देखें माशाल्लाह। VIP पटेरा बच्चा है दोस्तों। बकरी भी जंबो साइज की है। ये देखें दोस्तों, दांतों में ये भी 4 है, 6 की तरफ आ गई है। दूसरे बयान में बच्चा दिया दोस्तों। बच्चा छोड़ नीचे, इधर इधर छोड़, बच्चे छोड़ा। हाँ ये बकरी देखें माशाल्लाह। बकरी का बच्चा देखें, बकरी का वजन देखें। रेट एक ही होगा, कमी पेशी नहीं है। सिर्फ और सिर्फ 90,000 रुपये की होगी दोस्तों। कान में पकड़ के आगे ले जा बकरी को। 90,000 रुपये की होगी। रेट फाइनल है, रेट में कोई कमी पेशी नहीं है। किसी दोस्त को चाहिए नंबर स्क्रीन पे चल रहा है उस पर ही रब्ता करना है दोस्तों आप लोगों को। बच्चा देखें खाली, बीडर बनने वाला बच्चा है दोस्तों, बीडर बनने वाला एक नंबर क्वालिटी में बच्चा है दोस्तों। बकरी के साथ किसी तो जरा बकरी का चड्डा दिखाएं, जुमा की तरह बकरी का चड्डा दिखाएं। ये देखें दोस्तों, 90,000 रुपये की होगी। फाइनल रेट है, कोई कमी पेशी नहीं है। जो समझे वही रब्ता करे। बकायों के लिए बकरी है। किसी दोस्त को चाहिए, रेट फाइनल है, 90,000 में पड़ेगी। किसी दोस्त को चाहिए स्क्रीन पर नंबर चल रहा है उस पर ही रब्ता करें। जाना नहीं, वीडियो एंड तक देखें। आज तो माल बहुत है दोस्तों, एक से एक शौक कराएंगे। आज गुलमरा नस्ल के जानवर हैं, उनका भी दीदार कराएंगे। जो समझे टोकन लगाए और अपने पास मंगाए। घर पे जानवर मिलेगा दोस्तों, बिल्कुल ताज़ी सुई है दोस्तों। अभी तक मेल छोड़ ली है, बच्चे 2 थे। मादी जो है मालिक ने नस्ल के लिए छोड़ दी दोस्तों।
90,000 रुपये की पड़ेगी। किसी दोस्त को चाहिए इसके लिए रब्ता करें। जी दोस्तों, तो इंतज़ार की घड़ियां ख़त्म। तो दोस्तों आज माशाल्लाह मेरे पास शहनशाह बीडर आया है दोस्तों, कमांडो बीडर मेरे पास आया है, वो भी 2 दांत माशाल्लाह। दोस्तों अगर किसी को बकरियों के लिए बकरा चाहिए, आजकल तो इस बकरे का डिमांड चल रहा है कमांडो का दोस्तों। कलर चेक करें माशाल्लाह, वो भी चेहरा देखें, झालर देखें ज़रा बच्चे का माशाल्लाह। पहली बात अभी 2 दांत हुआ है दोस्तों बच्चा। किसी दोस्त को चाहिए इसके लिए रब्ता करें। और ये पट इसके साथ गब्बन है दोस्तों, तैयारी पे दोस्तों। दांत जरा दांत खोलने पट का, 2 दांत पट भी है, 2 दांत बकरा है, 2 दांत ये वाला बकरा है और 2 दांत ये पट है दोस्तों माशाल्लाह। बकरे का देखें दोस्तों, अगर किसी और के पास होता तो इसका 5 लाख 3 लाख 4 लाख 2 लाख डिमांड करते, मगर दोस्तों अख्तर भाई आपको देगा सिर्फ और सिर्फ लाख रुपए में दोस्तों। ये देखें दोस्तों, लाख रुपए में बकरा पड़ेगा आपको दोस्तों। किसी दोस्त को चाहिए, रेट फाइनल है। किस बकरी पड़ेगी 45,000 में, बिल्कुल तैयारी पे दोस्तों। पट माशाल्लाह फाइनल रेट है। अबलक चंबी में माशाल्लाह, नक्का पुष्पट माशाल्लाह, अबलिक चंबी माशाल्लाह। ये देखें दोस्तों, बिल्कुल तैयारी पे बकरा लाख रुपए में पड़ेगा। जो समझे वही रब्ता करे। आजकल इस कलर का डिमांड है दोस्तों। जिसके पास टेढ़ी बकरियां हैं, मुंडी बकरियां हैं दोस्तों, गुलाबी बकरी, गुलाबी होंठ वाली बकरियां हैं दोस्तों, तो ये बकरा ले लो। अपने बच्चे बकरियां अपने बच्चे पर इस कलर ये वाले डाल दे और बच्चे अपने पे डाल दे, तो यकीन करो दोस्तों मेला मच जाएगा। यही बकरा आपका इंशाल्लाह लाखों और माशाल्लाह कमा के देगा आपको। किसी दोस्त को चाहिए इसके लिए रब्ता करें। सिर्फ और सिर्फ लाख रुपया 45,000 में पठ मिलेगी, बिल्कुल तैयारी पे, वो भी इसी से लगी हुई है दोस्तों, क्योंकि रेवड़ पूरा एक ही मालिक से आया हुआ है। किसी दोस्त को चाहिए, जाना नहीं, वीडियो एंड तक देखें, अभी तो शुरू हुआ है कहानी। इंशाल्लाह एंड तक पूरा वीडियो देखें दोस्तों। ये देखें दोस्तों, बकरे का माशाल्लाह जोबन देखें, बकरे का माशाल्लाह कलर देखें, खूबसूरती देखें, वजन देखें और पट देखें। पट 45,000 में पड़ेगी दोस्तों। इधर एक बोले 1 लाख रुपए में पड़ेगा दोस्तों। इसकी कीमत समझो कुछ भी नहीं है। अगर समझदार जिनके पास अच्छी टेढ़ी बकरियां हैं गुलाबी में, अबलग में, तो ये बकरा लेवे दोस्तों। 1 लाख रुपया इस बकरे का कुछ भी नहीं है दोस्तों। अगर किसी को खसी कराना है तो दोस्तों मेला लगेगा, मेला इस बकरे का। अगर खसी करा के छोड़ें आप, लाख रुपया इस बकरे का कुछ भी नहीं है दोस्तों। मैं आपकी मोहब्बत में रेट लगा रहा हूँ दोस्तों। किसी दोस्त को चाहिए रब्ता करें दोस्तों। दोस्तों तो माशाल्लाह माशाल्लाह एक गुलाबी बकरी मेरे पास आई है 2 बच्चों के साथ दोस्तों माशाल्लाह। दोनों बच्चे इसके साथ मादी है, दोनों बच्ची तकरीबन 3-3 महीने की बच्ची है माशाल्लाह। राजनपुरी पठे और बकरी 1 नंबर गुलाबी में दोस्तों। बकरी में दूध भी अच्छा है, खुराक अच्छी दूध है खुराक से दोस्तों। मगर बकरी जंबो साइज के है, बच्चे भी माशाल्लाह VIP, दोनों फीमेल मादी हैं दोस्तों। किसी दोस्त को चाहिए इसके लिए रब्ता करें। 1,10,000 में बकरी पड़ेगी दोस्तों, दोनों बच्चों के साथ। ये बच्चे दोनों माशाल्लाह मादी बच्ची हैं दोस्तों, बड़ी बच्ची हैं माशाल्लाह दोनों। और 1,10,000 में पड़ेगी बच्चों के साथ। रेट फाइनल है, रेट में कोई कमी पेशी नहीं। किसी दोस्त को समझ में आए, टोकन लगाए, टोकन लगाओगे घर पे आपको बकरी मिल जाएगी दोस्तों। सिर्फ और सिर्फ 1,10,000 में। जरा चड्डा देखना बकरी का, दिखा जरा। ये दोनों बच्ची है माशाल्लाह मादी। ये देखें माशाल्लाह दोस्तों, ये टाइम का दूध है दोस्तों बकरी में माशाल्लाह। तकरीबन किलो से ऊपर ही दूध है दोस्तों। सिर्फ और सिर्फ 1,10,000 रुपये में बच्चों के साथ पड़ेगी माशाल्लाह। 50,000 रुपये की तो खाली बच्चियां भी दोस्तों हैं। आपको बकरी 60,000 में पड़ेगी। बहुत कौन सी बोरी है दोस्तों। अच्छे बकरे गुलाबी जंबो साइज के साथ लगा देना बाद में। ये 2 बच्चे आपको देगी इंशाल्लाह, आपके पैसे वसूल है दोस्तों। दोस्तों तो माशाल्लाह माशाल्लाह मेरे पास वो नस्ल आई है दोस्तों जो इस एरिया के अंदर ना कोई लाया होगा ना कोई लाएगा दोस्तों। गुलमुरा नस्ल के हिरन क्रॉस मेरे पास जोड़ा है दोस्तों। ये देखिए ये वाला नर है दोस्तों। नकोड़ चेक करें बच्चे का, 2 दांत अभी हुए दोस्तों। और इसके साथ पट भी माशाल्लाह मादी देखें दोस्तों। नर मादी जोड़ा है दोस्तों। किसी दोस्त को चाहिए इनके लिए रब्ता करें दोस्तों। ये है कि ये दोस्तों महंगा है, जो समझेगा वही रब्ता करे दोस्तों, क्योंकि ये हर बंदा ना लाया होगा। कराची शहर में दोस्तों ये कम ही मिलेगा आपको। ये देखें दोस्तों, दोनों का रेट फाइनल है दोस्तों, कमी पेशी नहीं होगी। पट भी 2 दांत होने वाले हो गई है, बकरा भी 2 दांत है दोस्तों, इसी से लगी हुई है दोस्तों। ये देखें दोस्तों, नकोड़ चेक करें माशाल्लाह बच्चे का। ये देखें दोस्तों, अलग से बकरा कोई लेगा तो 70,000 में पड़ेगा दोस्तों। पट के साथ लेगा तो 1,20,000 में। ये देखें दोस्तों, क्वालिटी खाली चेक करें दोस्तों। असल माशाल्लाह जो बोल रहे हैं ना लाव अख्तर भाई, वो आज मैं लेकर आया हूँ दोस्तों की फरमाइश पे। किसी दोस्त को चाहिए इसके लिए रब्ता करें दोस्तों। दोनों के 1,20,000। ये देखें दोस्तों, बकरा 70,000 में पड़ेगा फाइनल रेट। ऐसे 500 की गुंजाइश भी नहीं है।
ये देखें दोस्तों, सिर्फ और सिर्फ 1,20,000 में जोड़ा, 70,000 में बकरा, 50,000 में पट होगी। किसी दोस्त को चाहिए इनके लिए रब्ता करें। रेट फाइनल है, रेट में कोई कमी पेशी नहीं है। काफ़ी दोस्त तंग करते हैं, अख्तर भाई कमी पे करो, मगर नहीं दोस्तों, माल महंगा है, इसका तो बच्चा भी महंगा है दोस्तों। मगर मैं आपको बकरा दे रहा हूँ 2 दान, सिर्फ और सिर्फ 70,000 और दोनों के 1,20,000। जाना नहीं, वीडियो एंड तक देखें जी दोस्तों। तो एक और नायाब जोड़ी मेरे पास आई है, दोनों माशाल्लाह अबलक चंबी नक्का पोश वाली पट्ठे मेरे पास आई है, दोनों राजनपुरी है दोस्तों, 1 नंबर क्वालिटी में माशाल्लाह। कलर देखें, और ये दोनों में जो दूध नज़र आ रहा है ना, ये एक टाइम का दूध है दोस्तों, ये दोनों का एक टाइम का दूध है दोस्तों। दोनों का रेट भी मुनासिब है दोस्तों। किसी के पास अच्छे बकरे जिनके पास है ना, नागरा और मक्खा चीनी, जब कोई इस तरह को बकरे को उन बकरियों के साथ लगा दें दोस्तों, यकीन करो ये आपका रेवड़ बन जाएगा। आज मुनासिब कीमत में मिल रही है, सिर्फ दूध के पैसे ले रहा हूँ मैं, क्योंकि बकरियों में दूध दोनों में माशाल्लाह अच्छा है। दोनों के 1 लाख रुपये, ज़रा चला फिरा के दिखा ना, दोनों के 1 लाख रुपए में किसी दोस्त को चाहिए तो इनके लिए रब्ता करें। चला फिरा के दिखाएं, ज़रा चला फिरा के इसीलिए दिखा रहा हूँ ताकि आगे पीछे की टांगों का आपको पता पड़े, तो टेढ़ी है या टूटी है या टेढ़ी है वो आपको पता पड़ जाए दोस्तों। मैं अल्हम्दुलिल्लाह जो नुक्स होता है छोटा बड़ा बता देता हूँ, भाई ये इसमें नुक्स है, ताकि वो आप कंट्रोल कर सको, मगर छुपा के दूंगा वो मेरे पास काम नहीं है दोस्तों। इंशाल्लाह बकरियाँ दोनों नवाब बकरियाँ दोस्तों, यही बकरियाँ लाखों में बन जाएगी। जब आप इनको तैयार करोगे तो ये लाखों में बन जाएगी। आज आपको 1 लाख रुपए में 2 मिल रही है, यकीन करो ये बाद में आप 1 लाख रुपए की एक भी नहीं दोगे इंशाल्लाह। ऐसी बकरियाँ दोस्तों, सिर्फ और सिर्फ लाख रुपए में किसी दोस्त को चाहिए, जिनको दूध चाहिए उनके लिए बेहतरीन है दोस्तों। दूध भी इस्तेमाल करें और ये साथ शौक भी VIP करें दोस्तों। सिर्फ और सिर्फ लाख रुपए में किसी दोस्त को चाहिए, इनके लिए रब्ता करें। जाना नहीं, वीडियो एंड तक देख रहे हैं। आज तो इंशाल्लाह मेला लगेगा, अच्छी अच्छी वीडियो होगी दोस्तों, एंड तक देखें दोस्तों जी दोस्तों। तो माशाल्लाह एक 2 बच्चे वाली बकरी मेरे पास आई है। काफ़ी दोस्त बोलते हैं अख्तर भाई कुछ हल्के रेट वाली बकरी मुझे दिखा दो जिसके साथ 2 बच्चे नर बकरी का चड्डा ज़रा दिखा, ज़रा बकरी का चड्डा दिखा ज़रा। ये देखें दोस्तों, माशाल्लाह माशाल्लाह दोस्तों, ये लाख रुपए वाली बकरी का इस तरह चड्डा नहीं होगा दोस्तों। और बच्चे भी दोनों नर माशाल्लाह। ये देखें दोस्तों, दोनों नर बच्चे। इधर आगे चला बकरी को, वो वाला सेट घुमा के लाए ज़रा। ये देखें दोस्तों, ये देखें दोस्तों, करीब से दिखा देता हूँ दोस्तों आप लोगों को। रेट मुनासिब है, सिर्फ और सिर्फ 60,000 रुपये में। बच्चे छोड़े नीचे, 60,000 रुपये में दोनों बच्चों के साथ। अच्छा, पंजाब के दोस्तों को ये पड़ेगी, एक जानवर का 2500 रुपये किराया लगेगा, चाहे छोटा हो चाहे बड़ा हो दोस्तों। 60,000 रुपया लगेगा दोस्तों। उसमें तकरीबन आप लोग के 7,500 तकरीबन 8,000 तक किराया लग जाएगा। ये आप लोगों को पड़ेगी 70,000 तक आपको कार्गो के साथ पड़ जाएगी। पंजाब के दोस्तों, कराची वालों को सिर्फ रक्शे का आधा किराया आपका, आधा मेरा दोस्तों। सिर्फ और सिर्फ 60,000 रुपये में किसी दोस्त को चाहिए, इसके लिए रब्ता करें। दांतों में 6 पे आ गए, दूसरे बयान में बच्चे दिए दोस्तों। ये दोनों, ये देखें दोस्तों, नरमी देखें खाली माशाल्लाह। रेट फाइनल है, रेट में 500 का लोड भी कम नहीं होगा। बार बार इसीलिए बता रहा हूँ ताकि दोस्तों आप लोगों को समझ आ जाए। रेट फाइनल है दोस्तों, सिर्फ और सिर्फ 60,000 जी दोस्तों। तो एक माशाल्लाह नायाब टेडी आई है मेरे पास VIP कलर में, 0 साइज में दोस्तों। बकरी का नस्ल आप खुद ही बताएं दोस्तों, ये नस्ल कौन सी है और कहाँ पे पाई जाती है दोस्तों। ये देखें, बिल्कुल 0 साइज में और नायाब कलर में दोस्तों। अगर किसी के पास अच्छा टेडा है फैंसी दोस्तों, ये बकरी बिल्कुल काम की है। तकरीबन आधा किलो जितना दूध है बकरी में दोस्तों। बकरी का वज़न के हिसाब से मालिक ने तो मुझे गबन करके दी है, मगर मेरा खाली का सौदा है, कलर का सौदा है, अनमोल चीज़ का सौदा है दोस्तों मेरा। सिर्फ और सिर्फ 40,000 में दोस्तों, 40,000 में बकरी मिलेगी। यकीन करो दोस्तों, ये नायाब बकरी है, नायाब नस्ल की टेडी है माशाल्लाह। किसी दोस्त को चाहिए, इसके लिए रब्ता करें। कलर चेक करें बकरी का माशाल्लाह। ये देखें दोस्तों, सिर्फ और सिर्फ 40,000 रुपये में किसी दोस्त को चाहिए, इसके लिए रब्ता करें। बताइए चलो 51 तो जाना नहीं, वीडियो एंड तक देखें, पूरी देखें इंशाल्लाह। अभी तो मज़ा आएगा दोस्तों, अभी माल और भी बाकी है, तो आइए मज़ीद देखते हैं। तो जाना नहीं, वीडियो एंड तक देखें, पूरी वीडियो देखें दोस्तों। अभी मज़ीद आपको माल और दिखाते हैं दोस्तों। ये दोस्तों एक गुलमरा नस्ल का बच्चा मेरे पास आया है, तकरीबन 2.5-3 महीने का बच्चा है दोस्तों। ये देखें दोस्तों, कलर चेक करें माशाल्लाह। VIP गुलमरा मेरे पास मुंडा दोस्तों। किसी दोस्त को चाहिए, इसके लिए रब्ता करें दोस्तों। सिर्फ और सिर्फ दोस्तों एक ही रेट में कमी पेशी नहीं है, सिर्फ और सिर्फ 30,000। यही बकरा दोस्तों बन गया आपके पास तो लाखों रुपए का बन जाएगा दोस्तों। अभी 30,000 रुपये में VIP रेट बताया आपको दोस्तों, इससे और क्या चाहिए। सिर्फ और सिर्फ 30,000 में, वो भी गुलमरा नस्ल। तो किसी दोस्त को चाहिए, इसके लिए भी रब्ता करें दोस्तों। तो जाना नहीं, वीडियो एंड तक देखें दोस्तों।
दोस्तों तो एक माँ बेटा मेरे पास आ गया दोस्तों। ये आप 2027 के लिए कुर्बानी कर सकते हो। बकरी दोबारा लगी हुई है कमांडो बकरे के साथ दोस्तों, जो इससे पहले दिखाई मैंने। एक ही रेवर से उठाया माल दोस्तों। किसी दोस्त को चाहिए इसके लिए रब्ता करें। माँ बेटा सिर्फ और सिर्फ दोस्तों 55,000 रुपये का पड़ेगा दोस्तों, माँ बेटा दोनों। VIP बकरी भी लगी हुई है। बकरा 2027 की कुर्बानी के लिए 55,000 में होलसेल रेट है दोस्तों। किसी दोस्त को चाहिए इसके लिए रब्ता करें दोस्तों, जानना नहीं तो इंशाल्लाह मिलेंगे दूसरी वीडियो में। वीडियो का भी एंड हो गया। दुआ में याद रखना, अल्लाह पाक खुश करे, आबाद रखे। अल्लाह पाक आप लोगों का साया बच्चों पे रखे और बच्चों का साया जिंदगी भर आप लोगों के ऊपर रखे। सदा खुश रहें, आबाद रहें। मिलते हैं एक और वीडियो के साथ।